दोस्तों, कफ, खांसी और जुकाम की समस्या बदलते मौसम में बच्चों और बड़ों दोनों को प्रभावित करती है। बंद नाक, फेफड़ों पर जमी कफ यदि लंबे समय तक चलती रहे तो ये दमा में भी बदल सकती है। आज जो नुस्खा हम आपको बताने वाले हैं ये इतना कारगर है कि बच्चे, बड़े और बूढ़े सभी के लिए फायदेमंद है। इसे लेने से आपकी कफ की समस्या, जुकाम, खांसी में तुरंत राहत मिलेगी। दोस्तों, ये काढ़ा बनाने के लिए सबसे पहले एक बर्तन में हम पानी डाल देंगे। पानी बिल्कुल साफ होना चाहिए और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे 2 से 3 लौंग यानी कॉर्व। कॉर्व आपकी जुकाम से जुड़ी हर समस्या को दूर करने में बहुत फायदेमंद होती है। इसी के साथ आप इसमें 2 से 3 काली मिर्च भी डाल सकते हैं। और दोस्तों, अब मैं यहाँ पर 1 से 2 स्टिक दालचीनी इसमें डाल दूंगी, क्योंकि दालचीनी आपकी कफ की समस्या को जड़ से ठीक करने में काफी कारगर है। नेक्स्ट हम यहाँ पर आधा चम्मच सौंठ पाउडर डालेंगे। सौंठ यानी अदरक का पाउडर कफ और खांसी, जुकाम में रामबाण की तरह काम करता है। आधा चम्मच सौंठ पाउडर डालने के बाद इसे अच्छी तरह से पका लीजिए और छानकर इसमें 1 चम्मच शहद मिलाएं और इसे आप हल्का गरम, हल्का गुनगुना ही अपने बच्चों को दें, खुद भी पिएं और जिसे भी खांसी और जुकाम की समस्या है उसे दें। दोस्तों, छानकर इसे हल्का गुनगुना ही पिएं। सौंठ पाउडर के अंदर एंटी इंफ्लेमेटरी तत्व मौजूद होते हैं जो कि आपके इन्फ्लेमेशन को दूर करते हैं और कफ और जुकाम से तुरंत राहत देने में बहुत कारगर होता है। ये फेफड़ों पर जमे कफ को तुरंत साफ करने में बहुत मदद करता है। साथ ही काली मिर्च और लौंग का प्रयोग करके आप खांसी और जुकाम से तुरंत राहत पा सकते हैं। लौंग और काली मिर्च के अंदर एंटीवायरल और एंटी इंफ्लेमेटरी तत्व आपके खांसी, जुकाम और नजले में बहुत फायदेमंद चीज है। दोस्तों, इस काढ़े का सेवन यदि आप हफ्ते में 2 से 3 बार करें तो कफ, जुकाम और खांसी की समस्या से आपको तुरंत राहत मिलेगा। इस नुस्खे का प्रयोग करके आप अपनी खांसी, जुकाम और नजले की समस्या को जड़ से ठीक कर सकते हैं। Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.